Hello everyone and welcome to an incredibly beautiful place called Nubra Valley. Today we are going deep into the Himalayas to see amazing views that will take your breath away and hear stories that you will remember forever. I'm so excited to be your guide on this beautiful journey. Unche unche mountains aur dur dur tak phele deserts, ancient monasteries aur vibrant cultures. Nubra Valley ek aisi destination hai jahan aapko adventure ke saath saath ek calm aur peaceful environment bhi milega. Nubra Valley ek aisi jagah hai jo har kisi ko sukoon deti hai. So buckle up, क्योंकि रास्ता इतना आसान नहीं होने वाला. टेढ़े-मेढ़े रास्तों में हम डिस्कवर करने जा रहे हैं कुछ छुपे हुए खजानों को and enjoy the incredible beauty of this amazing place in the Himalayas. So get ready to immerse yourself in the magic of Nubra Valley. Don't forget to hit that subscribe button, give a thumbs up if you are excited as I am, and let's embark on this unforgettable journey together. Adventure begins now. Pingong Lake se Nubra Valley ka distance almost 180 kilometers hai. But road ki condition bahut kharab hai. In fact, agar main ye bolu ki beech mein kahi jagah road hi nahi hai to galat nahi hoga. Isi wajah se 180 kilometer ka cover karne mein hame 7 se 8 ghante aaram se lag jate hain. इस व्लॉग में हम कवर करेंगे पेंगोंग लेक से नुब्रा वैली, जहाँ पे हुंदर और डिस्ट्रिक्ट जो लेह और कारगिल के बाद लद्दाख रीजन के दो बड़े टाउन्स आते हैं. नुब्रा वैली का एलिवेशन लेह सिटी से भी कम है, तो यहाँ ठंड और ऑक्सीजन लेवल लेह जैसा ही होता है. नुब्रा वैली फेमस है यहाँ के सेंट ड्यून्स के लिए, यहाँ पे डबल हम्प कैमल्स के लिए और डिस्किट मॉनेस्ट्री के लिए, जिसके पास एक माउंटेन पे लॉर्ड बुद्धा की एक बड़ी सी स्टैचू है, जहां से आप पूरा हुंदर और डिस्ट्रिक्ट का अमेजिंग व्यू देख सकते हैं. आज के दिन की शुरुआत करते हुए सबसे पहले हम आए हैं हुंदर सैंड ड्यून्स देखने. इसी के साथ हमने कैप्चर किए कुछ सिनेमैटिक शॉट्स भी, तो हमारे साथ आप भी एंजॉय कीजिए यहाँ के अनोखे नज़ारों को. Nubra Valley is located in the northeast of Ladakh Valley. Nubra Valley high altitude pe ek cool desert hai with minimal vegetation. The crown of this valley is added with Shyok and Nubra River, jo is valley ki khoobsurti ko char chand laga deti hai. Meelon tak phaila landscape, unche pahad, colorful monasteries aur behad hi khoobsurat lake aapki yaadon ke samundar mein ek yaadgar chhap chhod deti hai. जब भी हम डेजर्ट के बारे में सोचते हैं तो हम एक ही इमेज इमेजिन कर पाते हैं, एक बहुत ही ड्राई और गर्म सी जगह जहां दूर दूर तक कहीं पानी देखने को नहीं मिलता और टेम्परेचर 50 डिग्री या कहो उससे भी ज़्यादा मिलता है, जैसे कि थार डेजर्ट या सहारा. बट हमारी इमेजिनेशन नुब्रा वैली आके बिल्कुल गलत साबित हो जाती है, जहाँ ठंड भी है, रिवर भी है और 11,000 फीट की हाइट भी. फिर भी यहाँ सैंड ड्यून्स हैं, नेचर की एक अलग ही कॉकटेल देखने को मिलती है और ये जगह है लद्दाख के हुंदर सैंड ड्यून्स.
ये सैंड ड्यून्स लद्दाख की नेचुरल ज्योग्राफिकल फॉर्मेशन की वजह से बने हैं और इन्हें अलग अलग हाइट और शेप दे दी है यहाँ की तेज हवा ने। सैंड ड्यून्स के साइड में ही एक रिवर बह रही है जिसका नाम है शॉक रिवर, जिसकी वजह से यहाँ ग्रीनरी भी है और ये ग्रीनरी पहले से ही ब्यूटीफुल लैंडस्केप को और अमेजिंग बना देती है। अब इससे ज़्यादा ब्यूटीफुल क्या ही हो सकता है। With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. यहाँ की खूबसूरती बस सैंड ड्यून्स ही नहीं बल्कि यहाँ के डबल हम्प कैमल्स भी हैं। सैंड ड्यून्स ऑलमोस्ट 7 किलोमीटर के एरिया में हैं, जिसके एक साइड है हुंदर विलेज और दूसरी साइड है डिस्किट विलेज, और इस पूरे एरिया को नुब्रा वैली बोला जाता है। I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. नज़ारे भी हैं, माहौल भी है, जज्बात भी हैं और वक्त भी है, तो रॉयल फील लेना तो बनता है। यही रॉयल फील लेने के लिए मैंने ट्राई की लद्दाख की कॉस्ट्यूम। सीरियसली ये पोशाक बहुत कंफर्टेबल और रॉयल थी, प्लस इसकी खूबसूरती में 4 चांद लगा दिए यहाँ के नज़ारों ने। खुली वादियों के बीच जब मैंने ये पोशाक पहनी तो मैं खुद को क्वीन से कम फील नहीं कर रही थी। I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. सैंड ड्यून्स को एक्सपीरियंस करने के बाद अब हम जाने वाले हैं डिस्किट मोनेस्ट्री और डिस्किट गोम्पा को देखने। बट उससे पहले हमने एक छोटा सा होल्ट लिया था ब्रेकफास्ट के लिए, और पास ही में थी सोविनियर शॉप, तो जाना तो बनता था।
नब्रा वैली में आते ही दिखता है ये 106 फीट टॉल बुद्धा स्टैचू, जो बना हुआ है डिस्किट मॉनेस्ट्री में। ये स्टैचू वर्ल्ड पीस को प्रमोट करता है और इसके अंदर 2-स्टोरी टेम्पल भी है। यहाँ आके आप सच में कामनेस को फील कर सकते हैं। डिस्किट मॉनेस्ट्री को डिस्किट गोम्पा भी बोलते हैं। ये स्टैचू इतनी हाइट पे है कि वहाँ जाके आप आसपास के अमेजिंग व्यू को एक्सपीरियंस कर सकते हैं और साथ ही बर्फ से ढके हुए माउंटेन्स को भी। डिस्किट मॉनेस्ट्री सबसे बड़ी और सबसे पुरानी मॉनेस्ट्री है। डिस्किट मॉनेस्ट्री का एक अनोखा आकर्षण है उसका लार्ज मैत्रेय बुद्धा स्टैचू। इस स्टैचू को मैत्रेय और फ्यूचर बुद्धा भी बोलते हैं। जो भी विजिटर नुब्रा वैली आते हैं वो इस स्टैचू पर ज़रूर आते हैं। क्या आपको पता है नुब्रा से 3 माउंटेन रेंज स्टार्ट होती है। सो फर्स्ट वन इज काराकोरम रेंज। ये रेंज एशिया की सबसे बड़ी रेंज है एंड इट इज़ पॉपुलरली नॉन फॉर सिल्क रूट बिकॉज मोस्टली लोग इसी के थ्रू लद्दाख में एंटर करते थे। इट गोज थ्रू इंडिया, पाकिस्तान एंड चाइना। एंड सेकेंड इज द लद्दाख रेंज। It is a part of a larger group of mountains called the Trans-Himalayas. It is located north of the Indus River in Ladakh. And the third is the Zanskar Range. Runs alongside the Great Himalayas. It's to the north of the Indus River and is famous for its rough and beautiful landscapes. और अब हम जा रहे हैं आज के दिन की लास्ट डेस्टिनेशन की साइड, जो है पैनामिक विलेज।
जिसका अल्टीट्यूड ऑलमोस्ट 10,442 फीट है। पैनामिक विलेज जाना जाता है हॉट स्प्रिंग्स के लिए, विच आर बिलीव्ड टू हैव मेडिसिनल प्रॉपर्टीज एंड अट्रैक्ट विजिटर्स फॉर रिलैक्सेशन एंड हीलिंग। पैनामिक विलेज ऑफर्स ब्रेथ टेकिंग व्यूज और आसपास के स्नो से ढके हुए खूबसूरत माउंटेन्स और साथ ही लश ग्रीन वैली। ये अमेजिंग लैंडस्केप और हॉट स्प्रिंग्स को एक्सपीरियंस करने टूरिस्ट पैनामिक विलेज ज़रूर आते हैं। इसी के साथ साथ आप यहाँ के लोकल कल्चर और लोगों की लाइफस्टाइल को भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। द विलेज इज ऑल्सो अ स्टार्टिंग पॉइंट फॉर ट्रैक्स एंड हाइक्स इन टू द नियर बाय वैलीज एंड माउंटेन्स। हम लोग ऑफ सीजन आए थे इसलिए यहाँ बिल्कुल क्राउड नहीं था, तो पानी का फ्लो भी काफ़ी कम हो गया था, बट स्टिल पानी बहुत गर्म आ रहा था। फ्लो ज़्यादा नहीं था तो क्या हुआ, यहाँ पे आना कम्प्लीटली वर्थ था। रास्तों की खूबसूरत नज़ारों ने सारी कमी पूरी कर दी थी। इस व्लॉग में बस इतना ही। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको व्लॉग कैसा लगा। आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट एंड लास्ट व्लॉग ऑफ लद्दाख सीरीज। अंटिल देन बाय बाय, टेक केयर।